बारिश होने से जयनगर के वाटरवेज चौक के सड़क का हाल बेहाल। जयनगर में पहली बारिश में ही झील में तब्दील हुई सड़क, राहगीरों को भारी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। यह नज़ारा जयनगर के वाटरवेज चौक का है। कमला पुल के तरफ मुड़ते ही आपका सामना इस मुश्किल से होगा कि तैरकर जाएं या पैदल चलकर। स्थिति यह रहती है कि इस तरह के हालात में कई मोटरसाइकिल सवार एवं साइकिल सवार इसमें